संबलपुर धनुपाले पुलिस को बड़ सफलता। संबलपुर जबत होती 1400 रु अधिक बेआईन कफ सिरफ। आज सकाळु सिटी स्टेशन अंचल पुलिस बेआईन कफ सिरफ जबत करने सहित 5 जन को गिरफ्त कर पश्चिम बंगर एक परिबा बोझे ट्रक्रे आसुला एक कफ सिरफ पेटी। यार मूल्य 5 लाख हेब। एमानक नगद 10,000 टंका 5टी मोबाइल जबत होती। गिरफ अभियुक्त नारे पूर्व भी एभली चोरा चालाण अभियोग रही। जी आम पाखे गोटे विशेष सूत्र गोटे खबर पाई आमर आई धनुपाली सुब्रत पाणिग्राही और से टीम 5:30 पाखापी जो खबर पाई आमर जो रेलवे स्टेशन सिटी रेलवे स्टेशन रही तारी पछपटे जो झांकरपड़ा रही से किसी पिला गैदर अच्छा कफ सिरप डिलिंग चली तो से सागे सागे टीम रेड करते 5 जन पिला विथ गोटे एक्सयूवी कार गोटे स्कूटी को डिटेन करते तलासी माने पचरा उचरा कले तलासी कला समय से 12 पेटी कोरेक्स थिला।